नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। यकीनन आपको बचपन की याद आ जाएगी। बचपन की शरारतों को कौन भूल सकता है। घर वाले तो परेशान रहते ही थे, साथ में पड़ोसी भी, क्योंकि बाहर खेलते समय हम अक्सर डोरबेल बजाकर भाग जाते थे। ये हरकत किस किसने की है कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज की इस वीडियो में मैंने बनाया है उसी तरीके से काम करने वाला डोरबेल, जिसको मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बना के तैयार किया है। ये देखिए, ये डोरबेल अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरीके सिंपल एक्सपेरिमेंट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हेलो गाइज, मैं हूं अरविंद और आप देख रहे हैं सुपर टेक एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने, मैंने डोरबेल को कितनी सिंपल तरीके से बना के आपको दिखाया है। आजकल के टाइम पे तो बहुत ही एडवांस डोरबेल आ गए हैं, जिसमें स्पीकर का यूज होता है और वो डिजिटल तरीके से काम करते हैं। लेकिन मैंने उसी डोरबेल को कितनी सिंपल तरीके से बना के दिखाया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। इसी तरीके एक्सपेरिमेंट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।